हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर। तो आज बताएंगे उत्तर प्रदेश में 8 रेलवे स्टेशनों के नाम बदले जाने पर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि जब नाम बदलने से फुर्सत मिल जाए तो रिकॉर्ड कायम करते रेल एक्सीडेंट के हादसों के रोकथाम के लिए भी कुछ समय निकालकर विचार करें। बता दें कि यूपी के जिन स्टेशनों के नाम बदले हैं उन्हें जिले के धार्मिक पहचान और महापुरुषों के नाम पर रखा गया है। जिनके नाम बदले गए हैं उनमें जायस स्टेशन, अकबरगंज स्टेशन, फुर्सतगंज रेलवे स्टेशन, वासिरगंज हाल्ट स्टेशन, निहालगढ़ स्टेशन, बनी रेलवे स्टेशन, मिसौली स्टेशन और कासिमपुर हॉल्ट स्टेशन शामिल है।